So this is our chapter number 6 that we are starting now, and the name of the chapter is study of the first element of that is hydrogen. Okay, so class, in our periodic table we had observed that hydrogen occupies the number 1 position as its atomic number is 1 and it has got just one shell, so it is located in the first group and first period. Theek hai, this is your group number 1, this is your period number 1, and this is the position of hydrogen. Now why is the position of hydrogen so important? Hum aur to kisi element ke position ko filhal discuss nahi kar rahe. So why is the position of hydrogen important? Let us see. Basically, hydrogen shows a dual nature. From the very beginning, even in your class 8, you must have been told that hydrogen acts both as a metal as well as a non-metal, right? Now, why does the hydrogen act both as a metal as well as a non-metal? The reason is its atomic number and the electronic configuration. The hydrogen, because it has got just one electron in its outermost shell, so hydrogen is capable of losing that electron. See? As soon as that particular electron is lost, the hydrogen will form a positive ion. Why will it lose the electron? Because it has one electron in its outermost shell. So the number of valence electrons here are 1. And according to the valency line, we have learned that elements having 1, 2 and 3 valence electrons, they always lose the electrons. Okay, so here also, since hydrogen has got one valence electron, so it will obviously lose the electron. And when the electron is lost, the atom always gains a positive charge, right? So as soon as this one single charge is acquired by hydrogen by the loss of electrons, you will find that a positively charged cation of hydrogen is formed. All right, now let us take the example of what will happen, why we consider hydrogen as a non-metal also. Let us consider this. Bete dekhiye, actually kya hota hai, jo metal hota hai ya jo non-metal hota hai? Metals jo hote hain, they always lose the electrons. How about the non-metals? Non-metals में हमने valence electrons पढ़े थे, उनका range हमने पढ़ा था. The range was from 5 to 7. और हमने ये भी देखा था that they always gain the electrons in order to complete their octet or the duplet. So valence electrons 5 to 7 में gain करेंगे electrons. और ऐसे एलिमेंट्स को हम क्या बोलते हैं? वी कॉल देम एज द नॉन मेटल्स. ठीक है, अब हाइड्रोजन को हमने नॉन मेटल क्यों कंसीडर किया है? देखो, जो भी एलिमेंट इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर रहा है वो हमारा नॉन मेटल है. ठीक, हाइड्रोजन जो है अपने एक इलेक्ट्रॉन को जैसे ही वो गेन करेगा, गेन करते ही आप देखेंगे उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा. कैसे हो जाएगा इसको भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं. हाइड्रोजन हैज गॉट वन, इट हैज गॉट वन इलेक्ट्रॉन, ये तो हुआ उसका न्यूक्लियस. देन हियर इज द शेल ऑफ द, the drawing is not coming out well, so let me just remove it.
सो इसका एक शेल होगा बच्चे, लेट मी यूज दिस. सो हियर इज द न्यूक्लियस एंड हियर इज द आउटरमोस्ट शेल ऑफ द हाइड्रोजन दैट हैज गॉट जस्ट वन इलेक्ट्रॉन इन इट. राइट नाउ एज सून एज नाउ दिस इज द न्यूक्लियस, इसमें तो कोई इश्यू नहीं है, दिस इज द न्यूक्लियस ऑफ द हाइड्रोजन एटम. एज सून एज वन इलेक्ट्रॉन इज गेन्ड, मैं यहां पर वो जो गेन्ड इलेक्ट्रॉन है उसको मैं क्रॉस से मार्क कर रही हूँ. ये हाइड्रोजन का ओरिजिनल इलेक्ट्रॉन है और ये जो क्रॉस से मैंने मार्क किया है ये हाइड्रोजन का वो इलेक्ट्रॉन है जो ये कहीं बाहर से गेन करेगा. ठीक है, सो एज सून एज द हाइड्रोजन गेन्स एन इलेक्ट्रॉन इट्स ड्यूप्लेट विल बी कंप्लीटेड. तो एज सून एज इसका ड्यूप्लेट कंप्लीट हो जाएगा, जैसे ही ड्यूप्लेट कंप्लीट होगा सो इट विल बिकम स्टेबल. बट इन द प्रोसेस ऑफ बिकमिंग स्टेबल सिंस इट हैज एक्वायर्ड एन एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन, तो ये जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन इसने एक्वायर किया अपने ड्यूप्लेट को कंप्लीट करने के लिए, इसकी वजह से हाइड्रोजन पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, इट विल एक्वायर अ नेगेटिव चार्ज. ठीक है, सो बिकॉज इट एक्वायर्स अ नेगेटिव चार्ज हेंस वी कंसीडर हाइड्रोजन एज अ नॉन मेटल. तो दोनों बातें समझ आ गई, हाइड्रोजन पॉजिटिव चार्ज एक्वायर करता है, क्यों, क्योंकि उसके पास वन इलेक्ट्रॉन है सो इट कैन वेरी वेल लूज इट, एंड स्टेबलाइज होने के लिए वो एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन गेन भी कर लेता है, तो इस वजह से उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे. यहाँ आप देख पा रहे हैं दैट हाइड्रोजन व्हेन लूजेस वन इलेक्ट्रॉन एक्वायर्स एच पॉजिटिव चार्ज एंड व्हेन इट गेन्स वन इलेक्ट्रॉन इट एक्वायर्स अ नेगेटिव चार्ज. ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि हाइड्रोजन मेटल भी हो गया और नॉन मेटल भी हो गया. यहाँ तक कोई इश्यू नहीं है, बिल्कुल सही चीज है. अब देखते हैं बच्चे इसकी सिमिलैरिटी, सिमिलैरिटी किसके साथ. सबसे पहले हम देखेंगे कि कैसे जिस समय हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहा है तो ये सिमिलैरिटी शो करता है किसके साथ में, विद द एल्कली मेटल्स. एल्कली मेटल्स कौन से वाले हैं, एल्कली मेटल्स हैं हमारे वो एलिमेंट्स जो ग्रुप नंबर वन में प्रेजेंट हैं, जैसे कि लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है. ठीक है, अब लिथियम, सोडियम, पोटेशियम इन सब में सिमिलैरिटी क्या है, एक एग्जांपल देखो, सोडियम का ले लेते हैं. सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या है, 11, कॉन्फ़िगरेशन क्या है, 2, 8, 1. ठीक है, सो ऑब्वियसली सोडियम विल लूज इट्स वन इलेक्ट्रॉन इन ऑर्डर टू बिकम स्टेबल. सिमिलरली सोडियम के नीचे क्या आता है, सोडियम के नीचे आता है पोटेशियम, और पोटेशियम का कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, क्योंकि उसका एटॉमिक नंबर 19 है, सो दैट बिकम्स 2, 8, 8, 1. ठीक है, तो इन दोनों में आप देख पा रहे हैं वन वन इलेक्ट्रॉन है, सो दे विल लूज द वन इलेक्ट्रॉन इन ऑर्डर टू बिकम स्टेबल, जैसे कि हाइड्रोजन ने वन इलेक्ट्रॉन लूज किया. इनके ऊपर भी पॉजिटिव चार्ज आएगा, कितना पॉजिटिव चार्ज आएगा, दे विल ऑल्सो एक्वायर वन पॉजिटिव चार्ज, वन पॉजिटिव चार्ज दे विल ऑल एक्वायर. और सिमिलरली हम यहाँ देख पा रहे हैं हाइड्रोजन ने भी कितना पॉजिटिव चार्ज एक्वायर किया है, वन पॉजिटिव चार्ज. तो कहने का मतलब ये है दैट द हाइड्रोजन शोज सिमिलैरिटी विद द एल्कली मेटल्स ऑफ ग्रुप वन. ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है. अब इसका नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, हाउ इज द हाइड्रोजन शोज सिमिलैरिटी विद द हैलोजन्स. हैलोजन्स ये नहीं, ठीक है, ग्रुप नंबर 17 के मेंबर्स होते हैं हैलोजन्स. ठीक है, क्या इसमें भी कोई सिमिलैरिटी नजर आ रही है, चलो देखते हैं. हैलोजन्स कौन से होते हैं जो ग्रुप 17 में होते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल वी हैव गॉट फ्लोरीन, कॉन्फ़िगरेशन इज 2, 7. ठीक है, दैट्स इट.
27. उसी तरह एक और देखो, अनदर वन इज क्लोरीन. क्लोरीन का एटॉमिक नंबर इज 17, कॉन्फ़िगरेशन इज 2, 8, 7. तो दोनों में हम देख पा रहे हैं कि 7 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं. ठीक, व्हेन 7 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स आर देयर, हियर वी हैव गॉट 7 एंड हियर आल्सो वी हैव गॉट 7. 7 होने का मतलब ये है दैट बोथ ऑफ देम नीड्स ओनली वन इलेक्ट्रॉन टू बिकम स्टेबल. ठीक है, दोनों को केवल एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए इन ऑर्डर टू बिकम स्टेबल. ठीक, और हाइड्रोजन का क्या फीचर है? हाइड्रोजन बिल्कुल सेम प्रॉपर्टी यहां पर शो कर रही है. हाइड्रोजन ऑल्सो रिक्वायर्स, इन दिस केस यू कैन सी हियर, हाइड्रोजन ऑल्सो रिक्वायर्स ओनली वन इलेक्ट्रॉन टू बिकम स्टेबल. जैसे यहां पर हमने देखा था कि ये जो आपकी हैलोजन्स थी, दे ऑल्सो रिक्वायर्ड वन इलेक्ट्रॉन टू बिकम स्टेबल. सिमिलरली हियर ऑल्सो हाइड्रोजन रिक्वायर्स ओनली वन इलेक्ट्रॉन टू बिकम स्टेबल. तो प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि हाइड्रोजन अगर पॉजिटिव आयन बना रहा है, जैसे कि यहाँ पर हाइड्रोजन कौन सा आयन बना रहा है? एक पॉजिटिव आयन बना रहा है. अगर ये पॉजिटिव आयन बनाता है तो इसकी प्रॉपर्टीज हो जाती है एल्केली मेटल्स जैसी. ठीक है, इफ इट इज फॉर्मिंग अ पॉजिटिव आयन, द प्रॉपर्टीज विल बी रिजेंबलिंग द एल्केली मेटल्स. बट इफ इट एक्वायर्स अ नेगेटिव चार्ज, अगर नेगेटिव चार्ज बना रहा है, देन इट्स प्रॉपर्टीज विल रिजेंबल टू द हैलोजन्स. दैट इज व्हाई वी से दैट द हाइड्रोजन शोज अ ड्यूअल नेचर. इस वजह से हम कह रहे हैं, समझ में आ गई ये बात? दैट इज व्हाई हाइड्रोजन इज कंसिडर्ड बोथ एज अ मेटल एज वेल एज अ नॉन मेटल. Now let us start with the next topic, which is general group characteristics of the hydrogen. What are they? Let's have a look. हमने अभी यही discuss किया था, similarity of hydrogen with alkali metals. ठीक है, the ion formation, जिस समय hydrogen alkali metals के साथ अपनी similarity show करती है, obviously at that time it forms the positively charged ion. जैसे हमने अभी पीछे भी discuss किया था, for example Na positive, lithium positive and hydrogen positive, कोई issue नहीं है इसमें. What is the valency of hydrogen? Just like the other members of the first group, lithium, sodium, potassium, the valency of hydrogen is 1. बच्चे, आई एम रिपीटिंग, वैलेंसी इज 1, इट इज नॉट 1 पॉजिटिव. कभी भी वैलेंसी में हम ये चार्ज नहीं दिखाते. वैलेंसी जस्ट एक नंबर होता है, 1, 2, 3 या दैट्स इट. हाईएस्ट वैलेंसी जो जाती है वो 4 जाती है, इसलिए ये प्लस माइनस ये वैलेंसी का पार्ट नहीं है, इसलिए इनको लेकर आप टेंशन नहीं करेंगे, ना ही इसको लिखेंगे एग्जाम में. अगर कोई वैलेंसी पूछ रहा है तो 1+ नहीं लिखेंगे, 1 लिखनी है. ठीक है, हाँ, अगर आपसे पूछा जाए कि हाउ इज दिस वैलेंसी सिमिलर टू द अदर मेंबर्स ऑफ द एल्केली मेटल्स, देन यू विल राइट दैट हाइड्रोजन शोज अ पॉजिटिव चार्ज विद 1 वैलेंसी लाइक ऑल अदर मेटल्स ऑफ द एल्केली ग्रुप. ठीक, ओके, अब आते हैं इसके नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर. हियर इट इज, how is it similar with the halogens? Same, like halogens, hydrogen is able to gain one electron in order to become stable, and that is why just like other members, fluorine and chlorine, other members of halogen, it also acquires a 1 valency. Electrovalence and covalency exhibited matlab ki hydrogen can form the covalent compounds with the just like halogens, जैसे sodium hydride, methane, sodium chloride, and जैसे यहाँ sodium chloride बनाया and carbon
टेट्राक्लोराइड। ठीक है बेटे, इसमें जनरली आपको याद बस ये रखना है जो उसकी वैलेंसी है। द वैलेंसी इज वन एज इज द वैलेंसी शोन बाय द फ्लोरीन एंड क्लोरीन। ठीक है, अब एक मेन डिफरेंस देख लो। देखो यहां भी वैलेंसी वन है जब एल्कली मेटल्स की बात कर रहे हैं, और नीचे हैलोजन्स की वैलेंसी भी वन है। तो दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों में डिफरेंस है उनके चार्ज का। अगर एल्कली मेटल्स की वैलेंसी देखेंगे तो द आयन इज इलेक्ट्रो पॉजिटिव, और अगर हैलोजन्स की वैलेंसी देखेंगे तो हियर द आयन फॉर्म्ड इज इलेक्ट्रो नेगेटिव। एक जगह पॉजिटिव चार्ज आ रहा है और एक जगह नेगेटिव चार्ज आ रहा है। नेगेटिव कहाँ आएगा? आपके हैलोजन्स में आएगा। ठीक है, ऑलराइट, नाउ लेट अस प्रोसीड टू द नेक्स्ट पेज। प्रेपरेशन ऑफ हाइड्रोजन द जनरल मेथड्स। ओके क्लास, इसमें हमारे सिलेबस में तीन डिफरेंट मेथड्स हम यूज करेंगे इन ऑर्डर टू लर्न द प्रेपरेशन ऑफ हाइड्रोजन। वो तीन मेथड्स क्या होने वाले हैं? नंबर वन इज गोइंग टू बी व्हेन मेटल्स, द मेटल्स आर ट्रीटेड विद वाटर। कौन सा वाटर? कोल्ड वाटर, बॉइलिंग वाटर, एंड व्हेन वाटर इज इन द स्टेट ऑफ स्टीम। ठीक है, देखो तीनों केस में हम यूज वाटर ही कर रहे हैं। ठीक, ये भी वाटर है, ये भी वाटर है, और स्टीम भी वाटर ही है, लेकिन इसकी जो कंडीशंस हैं वो अलग हो गए। यहाँ पे कोल्ड है, यहाँ पर बॉइलिंग आ गया, और वहां पर बॉइलिंग से भी एक पॉइंट आगे है, दैट इज इन द स्टेट ऑफ अ स्टीम, दैट्स इट। ठीक, और कौन कौन से मेटल्स के साथ हमको याद करना है? मेटल्स के साथ हमें रखना है पोटेशियम, सोडियम एंड कैल्शियम। पोटेशियम, सोडियम एंड कैल्शियम विद द कोल्ड वाटर। अब बच्चे यहां पर आप लोग एक चीज याद कर लो, आप लोगों ने सबने एक्टिविटी सीरीज ऑफ मेटल्स पढ़ी हुई होगी। उस एक्टिविटी सीरीज के आप शुरू के एटलीस्ट 6 एलिमेंट्स को सीक्वेंस में याद कर लो। ठीक है, क्यों याद कर लो? क्योंकि उससे आपको ये रिएक्शंस को याद करने में बहुत इजी रहेगा। एक्टिविटी सीरीज के फर्स्ट 6 एलिमेंट्स, और इनको सीक्वेंस में याद करना। ठीक है, अगर आपने इनको इन सीक्वेंस याद कर लिया तो ये जितने हम रिएक्शंस करने वाले हैं ये आपको इजीली याद हो जाएंगे, और नहीं तो आप परेशान होते रहोगे। ठीक है, ऑलराइट, अब हम देखते हैं। सबसे पहले द मोस्ट रिएक्टिव मेटल वी नो इज पोटेशियम। ठीक, अब देखते हैं पोटेशियम कोल्ड वाटर के साथ कैसे ट्रीट करता है। देखो पोटेशियम है, सोडियम है और कैल्शियम है। अब अगर आपको एक्टिविटी सीरीज ठीक से याद होगी तो आप इसमें मुझे बता पाएंगे कि पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम ये फर्स्ट 3 मोस्ट रिएक्टिव मेटल्स हैं। ठीक है, ओके, जब ये फर्स्ट 3 मोस्ट रिएक्टिव मेटल्स हैं तो इसमें हमने किस बेसिस पर इसको मोस्ट रिएक्टिव माना था पोटेशियम को? बिकॉज इट इज हाईली रिएक्टिव। ठीक है, तो ऐसे मोस्ट रिएक्टिव मेटल को हम किससे ट्रीट करेंगे? कोल्ड वाटर से, क्योंकि अगर हमारे वाटर का टेम्परेचर जरा भी ज्यादा होगा, दैट मीन्स अगर ये वार्म हुआ या हॉट हुआ या बॉइलिंग हुआ, तब ये पोटेशियम इस वाटर के साथ बहुत वॉयलेंटली, बहुत जोर से रिएक्ट करेगा। ठीक है, तो हम पोटेशियम की और सोडियम की और कैल्शियम की, क्योंकि दे आर ऑल वेरी हाईली रिएक्टिव, तो हम क्या करेंगे? कोल्ड वाटर से रिएक्ट करेंगे। और देखो क्या बन रहा है यहाँ पे। इस रिएक्शन को भी याद करने का तरीका देखो बच्चे, आपने यहां पे लिखा कि प्लस, सॉरी, इट इज के प्लस एच एच ओ। व्हाट इज एच एच ओ?
दैट इज वॉटर। अब देखो इसमें ये बहुत इजीली आप याद कर सकते हो इस चीज को, इट इज लाइक दिस। ठीक है, ये क्या बना, ये बना KO H, ये आ गया KO H, अकेला बचा ये H, इसको आपने मॉलिक्यूल ऑब्वियसली एटॉमिक स्टेट में तो एग्जिस्ट करेगा नहीं, सो हियर इट कम्स एज हाइड्रोजन। ठीक है, और फिर आपने इन सबको बैलेंस कर दिया। बिल्कुल सेम चीज देखो यहाँ पे हो रही है, Na प्लस H2O, H2O मतलब एक H और भी है, दिस वन, अगर हम इसको ना देखें अभी फिलहाल, इसको नहीं देखते, ऐसे देख लेते हैं, तो ये Na ने किसके साथ रिएक्ट किया, OH के साथ। ठीक है, और क्या दिया हमें NaOH, ये जो एक H बचा था वो ये आ गया H2 की स्टेट में, और आपने इसको उठा के बैलेंस कर दिया। ठीक है, लास्ट पार्ट इज सेम एज दिस वन बट विद कैल्शियम। कैल्शियम बीइंग हाईली रिएक्टिव ऑल्सो रिएक्ट्स विद वॉटर एंड प्रोड्यूसेस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। बच्चे इसमें फिलहाल आपको एक चीज याद रखनी है कि जब भी फर्स्ट थ्री आपकी एक्टिविटी सीरीज जो मेटल की है उसके ये फर्स्ट थ्री मेंबर्स हैं, और जब भी तीनों मेंबर्स कोल्ड वाटर से रिएक्ट करेंगे, देखो क्या बना रहे हैं, ऑल ऑफ देम आर प्रोड्यूसिंग अ हाइड्रोक्साइड। एक हाइड्रोक्साइड ये रहा, ठीक है, दिस इज वन हाइड्रोक्साइड, द सेकेंड हाइड्रोक्साइड एंड द थर्ड हाइड्रोक्साइड। ठीक है, इसके आगे हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे।